हेलो मिस्टर मुस्ताक जी, क्या कर रहे हैं आप? लगता है कि बिजी हैं, पर फ़ोन आया है आपका, फ़ोन रिसीव कर लीजिए। मिस्टर मुस्ताक जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है जी, प्लीज़ फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। हेलो मिस्टर मुस्ताक, प्लीज़ फ़ोन रिसीव कर लीजिए, वरना ये फ़ोन आपका गिर कर फूट जाएगा जी। मिस्टर मुस्ताक जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। आपका घर से कॉल आया है जी, किसी ने कॉल किया है आपको और बहुत ही अर्जेंट है, प्लीज़ फ़ोन रिसीव करो।